न्यूयॉर्क से कोई कमोबेश 8 घंटे का फासला तय करके अब हम ओहायो सिटी में हैं, जहां रिपब्लिकन पार्टी का 4 रोज़ा कन्वेंशन हो रहा है। रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेट के दरमियान जो मुकाबला हो रहा है, कहा यह जा रहा है कि अमेरिका की तारीख में ये मुश्किल तरीन, टफ तरीन इलेक्शन है। और दिलचस्प बात यह है कि जब हम इस वक्त ट्रंप यानी रिपब्लिकन पार्टी के कन्वेंशन में जा रहे हैं, तो मेरी नज़रों के सामने हिलरी का एक बोर्ड लगा हुआ है जिसमें यह कहता है कि ये द सीक्रेट हिस्ट्री ऑफ द डेमोक्रेट पार्टी। तो हिलरी के हामियों की यहाँ पर एक बड़ी वैगन खड़ी है, लोग उसको देख रहे हैं कि जाते हुए, और शहर में बाकी ये लगता है कि रिपब्लिकन पार्टी का जो कन्वेंशन हो रहा है, उसके मंदूबीन जो आ रहे हैं, उनकी आमद से इस शहर में एक गहमा गहमी है। वो के इलेक्शन नवंबर में होने जा रहे हैं, लेकिन उसकी धमक अभी भी सुनाई दे रही है। तो हम जो देख रहे हैं कि वहाँ वो सिटी के इस कन्वेंशन में जो एक नवंबर के इलेक्शन के लिए तारीखी साबित होगा। हेलो, यू आर फ्रॉम रिपब्लिकन? I'm local. I'm a candidate for the 9th congressional district here in Ohio. Good. So welcome to Cleveland, guys. What's going on with this? I'm watching this photograph in this Ohio city where the Republican Party convention is going on. Yeah. So there's a couple different spots at. The main arena where the convention is actually happening is over here. So you're about 2 blocks north of the secure zone. Over on that side of it, the local party, the Ohio GOP, has the armory set up, and that's our local headquarters. Okay. What you are thinking? You can predict anything? This is the most complicated election year since 1968 in this country. All bets are off. If I had to put money, always bet on a change election. So it's probably Trump. But don't bet much. People want change because Democrat is coming last 3 years. That's right. We've had almost no economic growth in the country for the last 7.5 years. And that, when people vote their pocketbooks. And obviously, Secretary Clinton, you know, was the Secretary of State for the president. So she's tied to the economic track record of the last 7.5 years. That's the real reason to think it's true. You trust these surveys, which is telling that Clinton is now 4 or 5% upper hand. The polls go up and down. You've got to look at them statistically. When I'm out in my congressional district talking to voters, they talk about money, they talk about jobs, they talk that they're not getting ahead. That's the thing that I trust the most. Thank you so much. Thank you. Okay. So आपने देखा होगा कि इनका ये कहना है कि लोग चेंज चाहते हैं, क्योंकि इनके ख्याल में जो डेमोक्रेट्स का जो इतना अरसा रहा है, उसमें जो इकोनॉमी के हवाले से और डेवलपमेंट के हवाले से वो सब कुछ इन्होंने नहीं किया जो करना चाहिए था, और गालिबन बड़े पुरजोश हामी थे जो कह रहे थे कि लोग चेंज चाहते हैं, यानी ट्रंप को चाहते हैं। आइए ज़रा कन्वेंशन की तरफ चलते हैं। और जहाँ मैं खड़ा हूँ, वहाँ रिपब्लिकन पार्टी का कन्वेंशन हो रहा है। बड़ा फेस्टिवल माहौल है, एक जश्न का समा है, और आप ये देख रहे हैं कि यहाँ कोई सियासी नारेबाजी की जगह लोग अपने अपने तरीके से कंपेन कर रहे हैं। कहीं सॉन्ग हो रहा है, कहीं लोग खड़े होकर, जो आप देख रहे हैं कि वो मुख्तलिफ पेंटिंग्स बना रहे हैं, और यहाँ पर जो इस वक्त लंच वक्त है, इस वक्त ज़्यादा बड़ी तादाद में फुटपाथों पर लोग खड़े हैं। आइए ज़रा मेरे साथ चलते हैं। अब आप ये देखें, जैसे मैंने कहा कि यहाँ बड़ा फैसल, So what's going on? You are for Trumps? Yes. Trump is coming. Yes. Okay. Why you like Trumps? Absolutely gonna kick some ass. Oh, lady, you are all the Trumps people. What? For Trumps. Oh hell yeah! Why not Hillary? What? Why not Republican? She has no clue what's going on. You came especially for this convention? Absolutely. From which state you are? I live in downtown Cleveland. I live here. Oh, you live here? Yes. So a lot of people are supporting on your issue.
I believe that Donald Trump has a very pro-Israel stance, and I want to support the candidate that has the best interests of Israel in mind. But you don't think the Democrat will deliver? No, I don't think Hillary will not deliver on Israel. Absolutely not. Oh, very interesting personality. आपने देखा कि इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के लिए अपने को खास तौर पर इन्होंने कलर बनाया है. Okay, hello. So from your this city or you where from where? Oh, I'm from Cleveland. I'm a volunteer to help folks navigate around the city, help them where they need to go. Do you think that now Trump is gradually getting more support? Well, I think just because the convention is here, he's more in the public spotlight, so that would probably help his support more because the convention's here. Why the I'm generally asking outside America, Hillary is very much popular. Her name, Hillary and Clinton, is a, you can say, that is household name in the world. Why? So why is Hillary Clinton a household name in the rest of the world? Well, she is a, you know, a political figure in the U.S., so I imagine that she would be, you know, more well-known outside of the U.S. But how do you think that now the people won't change? For change, they want Trump. Well, I think some of the changes, they want somebody who's more of a political outsider to represent the opinions of the U.S. people more than, you know, just the regular Washington bureaucrats. So. Okay. Nice. Thank you so much. So, now you're seeing that here, I said that the हमारे आमतौर पर जो इलेक्शन में बड़ा एक लगता है कि लोग एक बहुत ही एक दूसरे से हेटरेट या बहुत ही ज़्यादा इस तरह पुरजोश होते हैं कि उनमें ज़्यादा नज़र आता है कि अपने मुखालिफ के खिलाफ नारे, अपने मुखालिफ के खिलाफ इंतकामी बातें. लेकिन यहाँ पर लोग आर्गुमेंट के साथ कर रहे हैं कि वाई दे आर सपोर्टिंग. और आप ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोग अपने हाथ से खुद लिख कर आए हैं, ट्रंप्स की शर्टें हैं, ट्रंप्स के लिए लिखा है कि देखें नॉट फॉरगेटन. मुख्तलिफ लोग अपने अपने हवाले से कर रहे हैं. हेलो, हाउ यू, व्हाट्स गोइंग ऑन? जस्ट लुकिंग फॉर लंच. और देखिए यहाँ जरा देखें कि ख़ास तौर पर जिस तरह मैंने कहा कि ट्रंप्स के लिए रिपब्लिकन्स के लिए कार्ड बनाए गए हैं, उनकी पिक्चर तस्वीर बनाई गई हैं, कैप्स बनाई गई हैं, मुख्तलिफ कैंप्स लगे हुए हैं जहाँ लोग जो है वो बड़ी खरीद फरोख्त कर रहे हैं. और लोगों को देखिए जो जोश खरोश है वो बड़ा तस्वीरें खींचने का है. ख़ास तौर पर इंडिया के जो अमेरिका का जो मशहूर चैनल है उसने एक पूरा फुल फ्लैश यहाँ पर स्टूडियो लगाया है. इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि मीडिया इस इलेक्शन में कितना इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रहा है. और इसके इर्द गिर्द की तमाम गलियों में आप यही माहौल देखेंगे. ये देखिए जरा ट्रंप्स का बहुत ही खूबसूरत इन्होंने ये करके लगाया है, पूरी पिक्चर्स जो है इसमें आ गई है. हेलो मैम, फ्रॉम विच सिटी? आई एम फ्रॉम क्लीवलैंड. फ्रॉम हियर? या, आई जस्ट केम डाउन टू सी इट ऑल. टू यू आर गोइंग टू वोट ट्रंप? नो, एब्सोल्युटली नॉट. तो व्हाई यू आर हियर फिर? आई केम टू लुक एट इट. आई लिव राइट डाउन द रोड, सो आई थॉट आई शुड एट लीस्ट सी इट व्हाइल इट्स इन माय सिटी. योर सपोर्ट फॉर डेमोक्रेट फॉर हिलरी? यस, यस, डेफिनेटली. But some people are telling the supporters of Trump that they want change. So because of this change, they want Trump. I don't know. They say make America great again, but if Trump's elected, America won't be great for minorities. It won't be great for women. So many people it won't be great for. So I don't understand why they think this change would be a good change. It would be good for like rich white people, but I think that's silly. But I think that most of the women, the majority of the women are supporting Hillary. She's a woman. I think that might be part of it. But, I mean, Trump has said so many horrible things about women and minorities, so I don't see why anyone would be supporting him if they were one of those people. So. It's great you are standing in among the Trump followers and talking about the Hillary. So, yeah, a little scary, but it seems good. Thank you so much. So, you have seen that the majority here, unke workers and hamiyon ki hai. लेकिन एक खातून कह रही है कि मैं यहाँ आई थी और मैंने जब ये यहाँ गहमा गहमी देखी तो फिर मैंने सोचा कि ज़रा देखूँ क्या हो रहा है. और वो बहुत ही आपने देखा कि डाई हार्ट सपोर्टर लग रही थी हिलरी की, और इसलिए वो यहाँ आई थी. उनका कहना है कि ख्वातीन की अक्सरियत भी होने चाहती है. हेलो, हेलो, व्हाट इंटरेस्टिंग. स्टोनी बर्क.
I am the third party candidate for president, and I believe that Trump is going to lead America down the wrong road. We are good and loving people, Americans. इलेक्शन में एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये देखी कि पॉलिटिकल पार्टी यानी रिपब्लिकन के जो मैं कैंप में आया हूँ या यहाँ कन्वेंशन है कि इनके कोई अपने बैनर लिए उनके फॉलोअर्स इस तरह नहीं खड़े होते, बल्कि जो इंडिविजुअल्स हैं वो अपने अपने जो उनके व्यूज़ होते हैं पर्सनल उसके उसको रिफ्लेक्ट करते हुए मुख्तलिफ जो है वो प्ले कार्ड बना के लाते हैं। आपने अभी मैंने थोड़ी देर पहले बात कर रहा था इन पुरजोश खातून से कि उनके हाथ में अपना एक अलग था। अब ये देखिए एक खातून ये अपने हाथ में एक प्ले कार्ड लिए खड़ी हैं और इसमें लिखा है MRI, आगे क्वेश्चन है और फिर लिखा है डू नॉट डाई। वेरी इंटरेस्टिंग कमिटमेंट। इसी तरह ये मैं देख रहा हूँ कि इन्होंने एक अपने हाथ में प्ले कार्ड किया हुआ है, तो ये कोई पार्टी के कोई वर्कर नहीं हैं बल्कि इंडिविजुअल्स हैं जो अपने व्यूज़ का इजहार कर रहे हैं। वी ऑलरेडी टॉक व्हाट दिस Make America Vape Again. Vape Nation, you gotta represent. Our mission is to blow the fattest clouds. You gotta represent the nation. Vape Nation. It's the only way to do it. Overall, the young generation of America this time is voting for Democrat or for Republican? We'll see how it goes. It seems like a pretty close race between the Democrats and the Republicans. I mean, it could go either way. We'll just have to see when the elections come around. What's your opinion? My opinion? I think definitely the Democrats are going to be ahead at the end of the day. As a young boy, as a young man, what do you think? What's the biggest issue, the real issue of America nowadays? I definitely say we have a huge racial inequality. I definitely think our country can work harder to close that gap, and I think the Democrats are working the hardest to actually fix the issue. I agree completely with what he said, 100%. And the Democrat is ruling this country last more than a decade. I think this is third time. So. I was talking with the other people. They won't change. They are supporting Trump only for the change. So what's your opinion? Well, it depends what kind of change it is. You know, with like some of the things that are going around, I don't know if that'd be the kind of change that we need right now. So I know we'll have to see. Have you heard about the Jiggy Party? Oh, you want to ask me a question? What are you doing? Too much. But you are not singing, only you are dancing. Yeah, I can't sing. I'm not very good at that. But I can lead the American people to love through dance. And where is some guitar also? Just because I dance doesn't mean I need to sing or play guitar.
So, very fast, very good, very good. Others are not joining you. Sorry? Why others are not joining you? Why others aren't joining me? Who wants to dance? Come on. Hey, lady, why you are not joining them? तो आपने देखा कि ये जो इन्होंने lot of fun एक किया हुआ है और यहाँ उन्हें किस तरीके से interestingly people देख रहे हैं. Vote for me, Dab. Vote for Dab, Dab. Vote for Lit. Make America lit again. I'm out here. I don't like Trump. I don't like Hillary. Y'all should like me. ये कहते हैं ना मैं ट्रंप को सपोर्ट करता हूँ मैं हेल्दी को सपोर्ट करता हूँ वोट फॉर यू अमेरिका विल वोट फॉर यू Yeah, I don't know if they're gonna vote for me because I'm not on the ballot. I got 13 more years till I could do that shit. But it's all good, you know, really when it comes down to it, I can still do Wonderful, good. Vote for you. He's saying vote for him. Hey, it's interesting. He's asking vote for him. Get a no Trump, no Hillary. Did you vote for Mr. Doing Too Much? I'm here as a researcher. I'm not. But this shirt is from the Republican Party, this green shirt. No, independent researcher. Oh, very unique. You know, madam, you're seeing what a different woman. From which country? I'm from Pasadena, California. California, yeah, you especially come from here. A delegate. Republican. California Republican, of course. Well, but generally, the women are talking and supporting to Hillary. Maybe the woman they are talking and supporting. I'm a woman. I'm not supporting Hillary. I'm supporting Donald J. Trump. Why? They're asking. You want change? So because of change, you want to Trump? I'm supporting Trump because I'm a real estate broker and I respect his real estate acumen and I think he is by far the best candidate we have and we're in a revolution right now. It's like the 1770s and we're taking back our country. So you think that Democrat last one decade they are ruling this country. They are not delivering. The Democrats? I pray to God we've got more Republicans voting than Democrats on Election Day. And then we are going to have Donald J. Trump as our president. Thank you so much. Thank you. आप इंडिया से हैं या पाकिस्तान से? इंडिया. तो आप अमेरिकन से हैं? Yeah, I'm American. Engineer. Right. तो आप लोग माशाल्लाह सब पूरी फैमिली है? Yeah. उसकी वाइफ है. ये मेरी वाइफ है. आप लोगों ने बड़े इलेक्शन देखे हैं. ये कुछ इलेक्शन डिफरेंट है जो पास्ट के इलेक्शन? Well, this is the first time in my life I come to here. So it's not that we saw 48 years here. Generally, subcontinent ke log kisko aapko support karte hue nazar aa rahe hain, including this Bangladesh, India, and Pakistan. Kisko samajhte hain they are better? नमस्ते भैया नमस्ते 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 बस हम भी डेलीगेट हैं कैसे कहाँ से आए हैं कैलिफोर्निया से आए हाँ जी हम कैलिफोर्निया हम सब कैलिफोर्निया के नमस्ते आप मैं पाकिस्तान के 24 चैनल वेरी गुड बहुत अच्छा चलो आप सब कॉन्टिनेंट के लोग क्या समझते हैं कि ट्रंप से हिलरी के मुकाबले बेहतर है हम तो यही समझते हैं खुद ही कह रहे थे कि खासतौर पर जो इमिग्रेंट के बारे में बड़ा हार्ड हिटिंग है रिपब्लिक नहीं ऐसा कुछ नहीं उनके पूरे व्यू सुनोगे आप तो आपको लेकिन पागल लड़की है शी शुड नॉट ओपन हर माउथ शी शुड नॉट ओपन हर माउथ एंड शी इंसल्टिंग द पीपल शी इज नॉट सपोज टू दैट शी शुड बी फायर्ड थैंक यू देखिए आप ये देखा माशाल्लाह नमस्ते जी अमृत भंडारी कैलिफोर्निया लेकिन पहले आप कहाँ के थे पीछे बम्बई के बम्बैया थे वाह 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 तो बम्बई तो याद आता होगा बड़ा या अरे हमेशा वी गो एवरी ईयर हाँ जी ओके नाइस तो आपने देखा कि इंडिया के लोग जो थे ये कोई बेसाख्ता नमस्ते आया मैं देख रहा हूँ कि कहीं मुझे दूर से कहीं कोई अस्सलाम वालेकुम कहता हुआ नज़र आया क्या यकीनन पाकिस्तानी भी कुछ ऐसे हैं और मैंने ये सुना है कि एक मशहूर पाकिस्तानी कई ग्रुप जो है वो डिस्पाइट ट्रंप की पॉलिसी जो जनरल परसेप्शन हमारे यहाँ ये है कि वो सब कॉन्टिनेंट के या पाकिस्तान के और ख़ासतौर पर मुस्लिम वर्ल्ड के ख़िलाफ़ है लेकिन वो भी खासी तादाद में रिपब्लिकन और ट्रंप्स को सपोर्ट कर रहे हैं आइए चलते हैं जैसे मैंने कहा कि ये पूरी स्ट्रीट में आप देखेंगे जहाँ जहाँ तक कैमरा आपको दिखाएगा कि एक बड़ा फेस्टिवल जश्न का माहौल है और अमेरिकन इलेक्शन में जो ख़ास बात यह है और जो हमें सब कॉन्टिनेंट से मुख्तलिफ नज़र आती है कि इसमें किसी तरह का वायलेंस नहीं होता टॉलरेंस बहुत है यहाँ पर मैंने बेशुमार ख़वातीन को देखा और आपने सुना भी होगा कि वो ओपनली सपोर्ट कर रहे थे हिलरी को और डेमोक्रेट को लेकिन कोई उनको ये नहीं कह रहा था कि आप यहाँ क्यों आए हुए हैं आइए ज़रा आगे बढ़ते हैं
तौर पे हम लोगों का पाकिस्तान में ये परसेप्शन था या ये ख्याल है कि अमेरिकन इतने सियासी नहीं होते, इतनी पॉलिटिक्स से बात नहीं करते, लेकिन यहाँ पर तो आकर ये लगता है कि हर अमेरिकन अपनी एक राय रखता है। और ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि एक बड़ी तादाद ऐसी है जो ना रिपब्लिकन को सपोर्ट करती है ना डेमोक्रेट्स को, लेकिन वो यहाँ मौजूद है और वो कहते हैं कि हम अपना वोट प्रोटेस्ट में डालेंगे। नो कार्ड नो सपोर्ट। Well, I run a business organization here in the U.S. It's called the Small Business and Entrepreneurship Council, and we're hosting a big event tomorrow with another organization to talk about small business issues and what the candidates need to know about what small business owners and entrepreneurs care about in this country. I'm asking generally with the women's, I looks that the women are supporting Hillary because she's a woman and they want the first woman president in America. It's true? Oh, I think a lot of people do want to see a first woman president. I think with this election, though, I mean, speaking as a woman, we're looking at the issues as well. So, you know, depending upon sort of what you may be doing, if you're a business owner, you may be caring about business issues, and that's who I represent, women entrepreneurs and women business owners. So they're looking at the platforms in terms of what candidates have. For you women, the business woman, the Republican is better or for the Democrat is better for you people? Well, I'm a nonpartisan organization, so we don't take a position on the candidates. So we let our members decide that on their own. We just report what the issues are on taxes, on regulation, on health care. A lot of them are concerned about a lot of government interference in their business and high taxes. So they're looking at candidates that are going to basically reform the tax system, make the regulations more small business friendly, and help the economy grow. What's young people want? Well, I know that millennials are definitely more for the Democratic candidate, but I mean, for me, I'm with my mom exactly. So I just. Oh, you are with your mom. Yes, exactly. So basically. You have no independent opinion. Well, I'm independent also as well. I just do everything that supports small business because that's where the economy thrives and that's where the backbone is with all the people. Two-thirds of people are employed by small businesses. You are also a family member. Our friends, teammates, friends. And what's your opinion with mother and daughter? The same thing goes around. So can you take a quick picture of us as we're talking here real quick? Because we like to do this, in action at the convention. So we're looking at the party and the candidate that have the small business platform that really want to help people start businesses, grow their businesses, and be successful. So, talking about the small, but generally the perception is this: America for the big businessmen. This country for the billionaires. Right. Well, in Washington, you do have a lot of big businesses that dominate the policy debate. But, I think most of the candidates understand that it's small businesses that create most of the jobs. And I think both of them are reaching out to small businesses and want them to understand their position. So, okay, thank you very much. Thank you so much. Thank you, young girl. So, dekhiye ji, aapne dekha ke ek mother and daughter. दोनों की जो ओपिनियन थी वो एक ही थी, बोथ आर टॉकिंग अबाउट द स्मॉल बिजनेस वूमन और कहते हैं जो हमें सपोर्ट करेगा उनसे हम सपोर्ट करेंगे। आइए ज़रा चलते हैं। और मैंने ये कहा ना आपको कि यहाँ आप देख रहे हैं कि लोगों ने एक बड़ा इलेक्शन को एक बहुत ही फन के तौर पे लिया हुआ है। अब देखें ये बिल्कुल एक डिफरेंट लुक्स दिए हुए हैं। हेलो वाह, बिल्कुल एक ये ख़ास बात देखी है कि लोग, मैंने कहा ना कि अमेरिका में गो के पार्टियां बड़ी स्ट्रांग होंगी, उसके सपोर्टर भी होंगे, लेकिन इंडिपेंडेंट और इंडिविजुअल्स जो हैं वो एक अपनी राय और आरा को भी बहुत स्ट्रांगली पेश करते हैं। सलामकुम जी, नमस्ते। नमस्ते जी। तो कहाँ के हैं आप? कैलिफोर्निया। लेकिन उधर मैं पूछ रहा था, अभी तो मुझे बंबई के साथ मिले थे, आप कहाँ के? बेंगलुरु से। आपके पास मैं ये सामने लेकर आ था इसके लिए कि हमारे चेयरमैन है। अच्छा? और इनसे इंटरव्यू आप जो लेंगे दैट विल बी द बेस्ट। अच्छा, चेयरमैन आप कहाँ के हैं? नो, रिपब्लिकन ग्रुप का। परसेप्शन ये है हमारे पाकिस्तान में कि रिपब्लिकन्स अगर पावर में आ गए तो जो इमिग्रेंट्स होंगे कुछ नहीं होएगा, ऐसा नहीं होएगा। देखिए, नहीं सुनिए, ये होएगा जो क्रिमिनल्स हैं ना, उन लोगों को आने के लिए थोड़ा मुश्किल करेंगे, और कुछ नहीं होएगा। अब छः लोगों को कैसे करता है, क्यों करता है, बताइए।
इसका करने का जरूरत नहीं है। प्रेसिडेंट ये कर सकता है जो जो कुछ कहता है वो कर सकता है, मगर वो उसका एडवाइजर्स है ना, उसको बता देंगे ये करना है ये नहीं करना है, किसी को ऐसा नहीं करेंगे। लॉज यहाँ पर बड़े स्ट्रॉन्ग होंगे ना, कि मेखाने भले प्रेसिडेंट हो लेकिन इंडिपेंडेंट के लॉज मेखाने वो कंटेल कर नहीं सकते शायद, हाँ। ये परसेप्शन है, तो आप क्या इस बार ये देख रहे हैं कि, लेकिन आपको ने देखा होगा कि हेलरी जो है, मैंने आई हैव वर्क फॉर ऑल प्रेसिडेंट्स फ्रॉम रोनाल्ड रेगन टू बराक ओबामा, ऑल द प्रेसिडेंट्स, ओके, आई वर्क इन इंक्लूडिंग बुश, इंक्लूडिंग बुशेस एंड क्लिंटन, आई वॉज अपॉइंटेड एज ए मेंबर ऑफ द फेडरल अपील्स बोर्ड by President Obama. But I'll tell you something though. Presidents are good because they, when they become president, they will take care of the people the way they should. I don't want anybody from India, criminals, to come here. See what I mean? You don't want any Pakistanis to come from Pakistan, criminals. But अच्छे लोग आता है ना, उसको कुछ मुश्किल नहीं होएगा। सही बात है आपने, लेकिन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में हिलरी अपने सॉफ्ट के वजह से परसेप्शन को छोड़िए, क्या किया है अभी तक, जब क्लिंटन प्रेसिडेंट था हिंदुस्तान और पाकिस्तान को क्या किया, कुछ नहीं किया। परसेप्शन ऐसा आता है जहाँ फियर रहता है उन लोगों से शुरू होता है, आप अच्छे लोग हैं, आपको कुछ प्रॉब्लम है इधर आने के लिए, अभी बिल्कुल नहीं। थैंक यू सो मच, नमस्ते बल्कि मैं कहूँगा जी, चले आप अच्छा है, आप जब इतना इन्फ्लुएंस करते हैं तो खुदा हाफिज़। ये देखिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग ग्रुप है, बार बार जब मैं लोगों के इंटरव्यू कर रहा हूँ तो एक ये शोर मचा रहा है, और ये जो गालिबन MCB का जो लाइव का जो कवरेज हो रही है उसको ये मेखाने लाइवली बना रहे हैं, अचानक एक इनका एक शोर होता है उनका और ये सब मुतवज्जो कर देते हैं लोगों को, और जैसे मैंने कहा सबके हाथ में कार्ड्स हैं जिसमें वो अपने अपने ओपिनियन दे रहे हैं। इस वक्त 24 आवर्स सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कवरेज हो रही है, इलेक्शन में क्योंकि अभी ये जुलाई है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 4 माह रहते हैं, लेकिन मीडिया ने इतनी हाइप क्रिएट की हुई है, और यहाँ इसी तरह मैं प्रिंट मीडिया देख रहा था उससे लग रहा था कि बस जैसे इलेक्शन नेक्स्ट वीक हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, हालब आप कहाँ के हैं? इंडिया। किस शहर से? देहरादून। देहरादून से। मैं अभी काफ़ी देख रहा था कि लॉट ऑफ इंडियंस आर सपोर्टिंग ट्रंप ऑल्सो। हाँ, ऐसे कुछ लॉट तो नहीं कहेंगे, थोड़े बहुत। आप किसे कर रहे हैं? तो मैं तो हिलरी डेमोक्रेट हूँ, तो डेमोक्रेट से। हाँ, तो मैं भी उनसे ये पूछ रहा था, तो वो कह रहे थे कि ये परसेप्शन दुरुस्त नहीं है कि जो इमिग्रेंट्स के लिए ट्रंप जो हैं वो अच्छे नहीं, बुरे साबित होंगे। नहीं, जो लोग ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं आप अगर उनको गौर से देखें वो बिजनेसमैन लोग हैं, बिग बिजनेसमैन। हाँ, तो वो यू नो रिपब्लिकन पार्टी प्रो बिजनेस पार्टी है, तो आप क्या यहाँ रहते हैं इसलिए आप आए डेमोक्रेट्स के हैं कि क्यों? या नहीं, मैं यही प्रोफेसर हूँ यहाँ, तो आपने कहा जरा सा थोड़ा सा क्या देखा जाए, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर। प्रोफेसर हैं, पढ़ाते हैं? अच्छा, माशाल्लाह, क्या पढ़ाते हैं? कम्युनिकेशन। अच्छा, तो आप समझते हैं कि जो ओवरऑल जो अमेरिका में जो उस ठीक है हम मुस्लिम वर्ल्ड के तो बिकॉज ऑफ सम अदर रीज़न आर टारगेटिंग हो रहे हैं, लेकिन बाहर वालों के लिए अभी तक आसान है अमेरिका? अभी तो आसान है, अभी तो सबके लिए ठीक है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको लग रहा है कि एग्रेशन बढ़ रहा है इमिग्रेंट्स के लिए? वेल, पॉलिटिशियंस के का जो रेटरिक है वो वैसा है, लेकिन आम लोगों के बीच में तो ऐसा कुछ नहीं है। आम अमेरिकन्स के बारे में हमने सुना है कि वो बहुत ज़्यादा सियासी नहीं होता हमारे सब कॉन्टिनेंट की तरह, हमारे यहाँ तो वो सड़क पर चलने वाला, ठेले वाला और वो जो है दुकानदार, हर आदमी सियासत बात करता है, यहाँ क्या आप समझते हैं
लोग नॉन पॉलिटिकल हैं या मेजोरिटी? ऐसा नहीं है, पॉलिटिकल हैं, लेकिन हर हर देश का पॉलिटिकल कल्चर दूसरा होता है। लास्ट क्वेश्चन, हमारा हमारे अगर आप साउथ एशिया की बात कर रहे हैं, इंडिया पाकिस्तान, वहाँ पॉलिटिकल कल्चर बहुत पब्लिक है, मतलब कि धरना प्रदर्शन सड़क पे आना ये सब यहाँ उतना नहीं है। लास्ट क्वेश्चन, आप क्या समझते हैं यहाँ इतने अरसे से रह रहे हैं, अमेरिका का इशू इस वक्त सबसे बड़ा क्या है, इकोनॉमिकल या फॉरेन पॉलिसी? फॉरेन पॉलिसी और इकोनॉमी दोनों चीज़ साथ है। और लोगों का ख्याल है कि हिलरी विल डिलीवर? अब ऐसा मेरा ऐसा मानना है, यहाँ जितने लोग खड़े हैं वो तो नहीं सोचते हैं। थैंक यू सो मच, नाइस टू टॉक यू। तो आपने देखा कि यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं अमेरिकन प्रोफेसर हैं जो डेमोक्रेट्स हैं, और यहाँ देखिए मैंने देखा ना कि ट्रंप्स की तस्वीर, उनके शूज़, जो कैमरे की आग जहाँ जहाँ जा रही होगी और जहाँ वो फोकस कर रही होगी उसमें आपको इंटरेस्टिंग लोग नज़र आ रहे होंगे, इंटरेस्टिंगली उन्होंने कपड़े पहने होंगे, कैप पहने होंगे। अब देखें इन्होंने एक डिफरेंट लुक्स लिया हुआ है, और फिर आप मैं यहाँ से तो गुजरा था, ट्रंप्स के कार्ड, ट्रंप्स की टोपियाँ, ट्रंप्स के सपोर्टर, और गालिबन ये जो इलेक्शन आप यहाँ देख रहे हैं वो चार रोज़ा कन्वेंशन रिपब्लिकन का है। ये अमेरिकन्स की और वेस्ट की ज़िंदगी में कुत्तों का बड़ा अहम रोल होता है, मैंने देखा कोई घर कुत्तों के बगैर नहीं रहता, और यहाँ भी देखें उन्होंने अपने कुत्ते को किस तरह सजाया हुआ है। तो मैं यानी कोई सुबह के दूसरे पहर में आ गया था, और अब शाम ढल रही है, और मैं देख रहा हूँ कि उसी तरह लोग उसी जोश व खरोश से इस इलेक्शन कैंपेन में यानी जो इस कन्वेंशन में शामिल हो रहे हैं और जा रहे हैं। एम आई ए पार्टीशन और ए टेररिस्ट, यू डिसाइड, वुड यू लाइक टू एक्सप्लेन? वेल आई वांट द माय मेन पर्पस हियर इज टू गेट द एनएफएल टू ट्राई एंड टेल देयर फैंस दैट इमरजेंसी इवैक्यूएशन ऑर्डर्स डोंट कम फ्रॉम योर पर्सनल सेल फोन। यू नो हाउ एवरीबॉडी इन दिस क्राउड हैज अ सेल फोन, there's a stadium down the road with about 80,000 of them on game day, and if they ever have to evacuate they don't use cell phones, they use the public address and the jumbotron. It's very important to tell everybody at once in a clear unified fashion. You are either supporting Democrats or Clinton or Republican or Trumps or I would never vote for Donald Trump. I might vote for Hillary Clinton or possibly the Gary Johnson, the libertarian candidate, probably siding with Hillary. You will vote? Oh, I'll vote in Pennsylvania, sure. That's where I'm registered to vote, and I will guarantee I will vote. Thank you, sir. जैसे मैंने इब्तिदा में कहा था कि जुलाई है यानी और चार माह रहते हैं अमेरिकन इलेक्शन में, लेकिन कहा यह जाता है कि ये अमेरिका की तारीख के सबसे इंटरेस्टिंग सबसे टफ इलेक्शन है, क्योंकि रिपब्लिकन के ट्रंप एक एग्रेसिव नारों के ज़रिए ने अमेरिकन्स को पूरे अमेरिका को दहलाया हुआ है। हम ये रिपब्लिकन पार्टी के कन्वेंशन में आए थे जो चार रोज़ा है, और 25, 26, 27, 28 यानी चार दिन डेमोक्रेट का कन्वेंशन होगा। ओवरऑल जो सर्वे आ रहे हैं वो के उसमें बताया जा रहा है कि हिलरी की पोजीशन अभी ट्रंप्स के मुकाबले में 2-4% ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर लोग यहाँ के जो मीडिया पंडित हैं उनका ये कहना है कि 2-3% इम्पॉर्टेंट नहीं होता, ये बड़ी क्लोज फाइट है। तो आज रिपब्लिकन के कन्वेंशन में हमने जहाँ रिपब्लिकन के फॉलोअर्स और हामियों से गुफ्तगू की, आपने देखा होगा इंटरेस्टिंगली यहाँ डेमोक्रेट्स के फॉलोअर्स भी थे और वो भी हिलरी को सपोर्ट कर रहे थे। अब यहाँ से जाकर फिर हम जैसे मैंने कहा कि डेमोक्रेट्स के कन्वेंशन में आपको ज्वाइन करेंगे, और वहाँ देखेंगे कि क्या इसी तरह का जोश व खरोश है। और मुझे सबसे ज़्यादा इस पूरी इलेक्शन कम्पेन में और ख़ास तौर पर कन्वेंशन में जो कैमरे की आपने आपको दिखा रही थी, ये दिखाया कि अमेरिका जो इलेक्शन के वक्त भी बड़ा उसमें लोगों में टॉलरेंस है, जोश खरोश है, वो इलेक्शन को एज ए फेस्टिवल लेते हैं, ना कि हमारी तरह पाकिस्तान की तरह कि इलेक्शन को एक वॉर समझा जाता है, जंग समझा जाता है। यहाँ ये जंग वर्ल्डों की है, मीडिया पर है, यहाँ भी बड़े बड़े सख्त बयान दे रहे हैं, लेकिन उसमें
वायलेंस नहीं है। काश पाकिस्तान में भी लफ्ज़ों की जंग हो, मीडिया पे लड़ाई हो, वायलेंस ना हो। मुजाहिद बिल्ली को इजाज़त दीजिए।